हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन हाउसवाइफ कॉर्नर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी जो छोटे बच्चे होते हैं उनको सर्दी जुकाम हो जाए, रात को नाक बंद हो जाए, तो आप घर में कैसे ये सब ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों, आपके घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो आप एक विक्स बेबी रब आता है, वो हमेशा अपने पास रखिए। मेडिकल की दुकान से मिल जाता है, छोटा सा आता है, 40 से 50 रुपये में आ जाता है। तो आप वो विक्स बेबी रब हमेशा अपने पास रखिए। जब आपको लगे कि छोटे बच्चे को सर्दी जुकाम हो रहा है, खांसी हो रही है, रात को सो नहीं पा रहा है, तो आप क्या करिए, विक्स बेबी रब बच्चे के पैर के तलवे पे, हाथ के हथेली पे मालिश करिए अच्छे से। गर्दन पे यूँ ऊपर से नीचे की तरफ, छाती पे ऊपर से नीचे की तरफ, पीठ पर भी ऊपर से नीचे की तरफ अच्छे से मालिश करिए। बच्चे को इससे आराम मिलेगा और आप देखोगे कि जो बच्चा खांस रहा है उसकी खांसी भी एकदम से ठीक हो गई विक्स बेबी रब लगा के। उसके बाद क्या करें कि अगर बच्चे का नाक बंद हो रखा है तो एक नेसोकेयर भी आता है। नेसोकेयर मेडिकल की दुकान से मिल जाता है। अब एक नेसोकेयर ले आइए और एक एक बूंद नाक में डालिए, बच्चे के नाक खुल जाएंगे और बच्चे को आराम मिलेगा। और अगर आप नेसोकेयर एकदम से नहीं ला पाते हो, एमरजेंसी में अगर बच्चे का अचानक नाक बंद हो रखा है और आप नहीं जा पा रहे हो अभी, तो आप क्या करिए, पानी में थोड़ा सा हल्का सा नमक डाल दीजिए। वो भी नेसोकेयर का काम करता है। आप पानी में हल्का सा नमक डाल दीजिए और सिर्फ एक एक बूंद बच्चे के दोनों नाक में डाल दीजिए। बच्चे के नाक खुल जाएंगी और बच्चे को आराम मिलेगा। और बच्चे के नाक बंद है, सर्दी जुकाम है, तो बच्चे का सिरहाना थोड़ा सा ऊंचा रखिए ताकि बच्चे को सांस लेने में दिक्कत ना आए। और एक सूती कपड़ा लीजिए और सूती कपड़े में 2 लहसुन की कलियां और मेथी और अजवाइन तवे में भून के और सूती कपड़े में बांध दीजिए और पोटली बना दीजिए। उस पोटली को बच्चे के सर के सामने रख दीजिए, जिससे उसकी सुगंधें बच्चे के नाक में जाती रहेगी और बच्चे के नाक खुल जाएगा और बच्चे को आराम मिलेगा। और दोस्तों, बच्चों को अभी तो गर्मियों का टाइम है, लेकिन ठंडियों में बच्चों को ठंड से बचाने के लिए बच्चों की मालिश ज़रूर करिए। और बच्चों की मालिश करने के लिए आप सरसों का तेल, उसमें लहसुन की 2 कलियां भून के, सरसों के तेल में लहसुन की 2 कलियां काट के डालिए, मेथी अजवाइन उसको गरम कर दीजिए। जब आपको लगे कि लहसुन की कलियां काली पड़ने लगे हैं तो उसे निकाल दीजिए और ठंडा होने दीजिए। उस तेल से आप बच्चों की मालिश करिए, बच्चों को ठंड से आराम मिलेगा ठंडियों में। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके, और मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। ओके, बाय।